Hey, what's up everybody? This is your boy the यशवंत सिंह कंडारी again with a new video. So आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है आप सभी के लिए जो लोग अपने बालों को बहुत अच्छे से सेट करना चाहते हैं। और वो काफ़ी सारे लोग होते हैं जो हेयर ड्रायर खरीद तो लेते हैं बट उन्हें हेयर ड्रायर यूज़ करना नहीं आता। सो आज मैं बताने वाला हूँ हेयर ड्रायर आपको कैसे यूज़ करना है, उसको प्रॉपर कैसे हेयर ड्रायर के थ्रू आपको अपने बाल सेट करने हैं। सो आप देख लो मेरे जो बालों की लेंथ है वो इतनी लंबी हो रही है कि यहाँ तक आते हैं। सो अगर मैं हेयर ड्रायर यूज़ ना करूँ तो मैं अपने बालों को मेंटेन नहीं कर पाऊंगा क्योंकि ये टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं अगर हेयर ड्रायर यूज़ ना करो तो। सो गाइज आप सभी लोग हेयर ड्रायर खरीद लेते हैं लेकिन आपको नहीं पता होता हेयर ड्रायर कैसे यूज़ करना है। काफ़ी लोग को थोड़ा थोड़ा पता होता है बट सही से नहीं पता होता। तो आज मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ हेयर ड्रायर कैसे यूज़ करना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज मैं नहा लेता हूँ, मैं अभी नहाया नहीं तो नहा लेता हूँ, उसके बाद बाल गीले हो जाएंगे फिर आपको प्रॉपर मैं बताता हूँ आपको हेयर ड्रायर कैसे यूज़ करना है। ओके यस। सो गाइज मैं नहा चुका हूँ। ओके सो अब आपको नहाने की तुरंत बाद ही आपको क्या करना है, आपके बाल जो गीले रहते हैं तो आपको अपने बाल टॉवल लेना है और टॉवल से आपको अपने बाल सुखाने हैं और एकदम प्यार से करने हैं अपने बालों को, ठीक है ना। प्यार से सुखाने ऐसे से करेंगे, ठीक है। तो ऐसे करके तुरंत सुखाओ उनको, कोशिश करो 2-3 मिनट तक आपको करना है और अपने बालों को ऐसे करके सुखाना है। ये नहीं टाइट नहीं करना कि जब आगे तेज़ी से करो तो बाल आपके डैमेज हो जाएंगे, ठीक है ना। सो आपको ऐसे नहीं करना है, आपको अपने बाल प्यार से करना है, ठीक है। ऐसे से करो आराम से। और सो जब आपके बाल आपके टॉवल से सूख जाए उसके बाद आपको लेना है हेयर ड्रायर। सो मेरे पास ये वाला हेयर ड्रायर है, ये मैंने मंगाया था 500 रुपीज़ का और ये मैंने ऑनलाइन मंगाया था, ठीक है ना। तो अब आपको हेयर ड्रायर यूज़ करना है। सो पहले जो कीप है ये आपको निकाल देनी है, आपको कीप यूज़ नहीं करनी है, पहले आपको अपने बाल ड्रायर कर दें, ठीक है ना। तो ठंडा गर्म करके आप जैसे भी ड्रायर कर सकते हो। तो कोई नॉर्मल रखो, ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म, नॉर्मल रखो और अपने बालों को ड्रायर करो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सो आप इसकी कीप निकाल दी। अब आपको कीप निकाल के इसको जो है पहले फुल स्पीड करनी है और नॉर्मल पर रखा हुआ है मैंने, और फुल स्पीड करनी है, ठीक है। कॉम्ब ले लिए, कॉम्ब आप कोई से भी ले सकते हो। तो जो एक गोल सर्कल वाली आती है उस वाली कॉम्ब भी ले सकते हो आप, अदरवाइज नॉर्मल कॉम्ब है तो कोई दिक्कत नहीं, इसे भी यूज़ कर सकते हो। और देन आपको बाद इसके बाद आपको हेयर ड्रायर पे कीप लगानी है, ठीक है। आपके कीप लगाने के बाद आपको हेयर ड्रायर स्टार्ट करना है और अपने बालों पे आगे आपको कैसे स्टार्ट करना है, आप अपने बालों को कैसे लगाना है, अपने बालों को क्लोज लेके जाकर ऐसे लगाना है, ठीक है ना। क्लोज लेके जा रहे हो तो ऐसे करके यूँ करके लेके जाना है, ठीक है। उससे क्या होगा आपके बालों पे, जो आपके पूरे बालों पे हीट पहुंचेगी सही से और वो अच्छे से ड्राई हो पाएंगे और ये स्ट्रेट हो पाएंगे आपके बाल, ठीक है। और एक इम्पॉर्टेंट बात और, आप अपने बाल जिस अकॉर्डिंग सेट करना चाहते हैं, आपको जैसे अपने बाल रखना उसी शेप में आप कॉम्ब करिए और तब हेयर ड्रायर का यूज़ करें, ठीक है ना। तो मैं जो नॉर्मली कभी भी मतलब मैं ज़्यादातर ऐसे पीछे करके ही रखता हूँ, ठीक है, अपने बाल। तो मैं पीछे की तरफ ही लेके जाता हूँ और इन्हें बस स्ट्रेट कर देता हूँ हेयर ड्रायर से। तो आप जिस भी शेप में अपने बाल रखना चाहते हैं, जैसे भी स्टाइल आप रखते हो उस स्टाइल में करें, उसके बाद आप हेयर ड्रायर का यूज़ करें, ठीक है ना। तो उसी हिसाब से अपने बाल बनाएं। हाँ, इस पे टेम्परेचर गर्म करिए, मतलब इसमें आपको बालों को हीट चाहिए तो जो है टेम्परेचर इसमें ज़्यादा जो फुल है फुल कर दीजिए, ठीक है ना। और आराम से करिए और ज़्यादा देर तक नहीं रखना वरना आपके बाल जो है जल जाएंगे, ठीक है। अब हेयर ड्रायर यूज़ कर लिया तो कोई दिक्कत नहीं होगी, अपने बाल ऐसे करके पीछे रख सकते हो, ठीक है। तो ये है पूरा प्रॉपर, ठीक है। इधर कर लो,
सो आप आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको इस वीडियो के थ्रू पता चल गया होगा कि आपको हेयर ड्रायर कैसे यूज़ कर रहा है। तो आप ज़्यादा हीट में मत करना, आपके बाल वरना डैमेज हो जाएंगे और जल भी सकते हैं और बाल फिर नहाते टाइम आपको झड़ भी सकते हैं, ठीक है ना। तो आपको ज़्यादा हीट पे नहीं करना है। और नहाते टाइम हेयर ड्रायर जो आप नहाते टाइम जो आप कंडीशनर या शैम्पू यूज़ करा करो, सो बालों की जो है बालों में स्ट्रेंथ बनी रहती है, बाल कम झड़ते हैं टूटते हैं, ठीक है ना। तो शैम्पू और कंडीशनर यूज़ करा करो। और बाकी आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर आपको समझ में आया हो हेयर ड्रायर कैसे यूज़ करना है आपको। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आप नीचे मैं हेयर ड्रायर का लिंक दे दूंगा आपको, ठीक है ना। अगर आपको हेयर ड्रायर मंगवाना चाहते हो ऑनलाइन तो लिंक दे दूंगा, आप हेयर ड्रायर मंगवा सकते हो वहाँ से। अदरवाइज आप देख लेना, कहीं से भी मिल जाएगा, ऑनलाइन मिल जाता है 500-600 रुपये तक का। एंड बाकी यार सब्सक्राइब कर लो चैनल को, वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना। और ये यशवंत सिंह कंडारी ऐसी और वीडियोस लेके आता रहेगा, अलग अलग तरह के व्लॉग्स बनाएगा, ठीक है। तो सपोर्ट करना, थैंक यू सो मच। और यार इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, यशवंत सिंह कंडारी करके नाम है, इंस्टाग्राम पे फॉलो करो। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।